तो ये अभी हम फाइबर का फिजिकल कर रहे हैं, इसको काटेंगे, इसके अंदर से फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर के वायर निकालेंगे एक्स्ट्रा प्लेट से इसको करके, जैसे कि अभी ये निकले हमारे फाइबर। अभी इसको करेंगे एंटर बॉक्स में। जेसी बॉक्स बोलते हैं इसको। अभी जेसी बॉक्स को करते हैं ओपन। इसमें निकले हैं स्लीव, प्रोटेक्शन स्लीव और टिश्यू पेपर निकला है इसके अंदर। अभी करेंगे इसके अंदर फाइबर को एंटर। पैच कोट को सेट है और अभी हम करेंगे स्प्लाइसिंग करेंगे, इसकी जॉइंट मारेंगे। अभी डाल देते हैं पैच कोट में हीट सिंक स्लीव, प्रोटेक्शन स्लीव बोलते हैं जिसको। सभी जगह अलग अलग भाषा में बोला जाता है, ये कुछ भी कहीं भी कुछ भी नाम होता है इसका। अभी इसका ऊपर से एक लेयर उतारी स्टिपर से और अभी कैलीवर से इसको 90 डिग्री कट करेंगे। ये डायमंड कटर होता है, इससे ये बिल्कुल 90 डिग्री पे कट जाता है। उसके बाद ही मशीन अच्छे से जोड़ती है विदाउट लॉसेज के। इधर देखना डिस्प्ले में आपको दिखाई देगा 90 डिग्री कटा हुआ है या नहीं। अगर 90 डिग्री नहीं कटा होगा तो फिर उसको मशीन लेती नहीं है, जॉइंट नहीं मारती। इस बात का ध्यान रखें, इसको 90 डिग्री पे कट करें। जैसे कि भी काटा हमने। अभी स्प्लाइसिंग होगी, इसकी जॉइंट मारेंगे। देखो बिल्कुल 90 डिग्री पे है, यहाँ दिखा देता है ये देखो जॉइंट हो गया है। बंद कर लेते हैं। तो अभी इसको रिमूव कर दिया हमने फाइबर रिमूव करने के बाद प्रोटेक्शन स्लीव्स के ऊपर लगाया और अभी इसमें डाल के हीट कर देंगे इसको ताकि ये टूटे ना।
ये हीट हो रहा है, देखो यहाँ पे शो कर रहा है हीटिंग। अभी ये पूरा होगा। ये बीप की आवाज़ के साथ आपको पता चल जाएगा कि हमारी स्लीव हीट हो चुकी है। उसको रिमूव करो। ये देखो ये साउंड उसी चीज़ की है। और इसको यहाँ से करेंगे रिमूव। अभी करेंगे इसकी ड्रेसिंग। ड्रेसिंग का बहुत महत्व होता है, वरना फाइबर टूट जाते हैं इसके अंदर से, ब्रेक हो जाएगा फाइबर, फिर आपका इंटरनेट बंद हो जाएगा, कनेक्शन टूट जाएगा। तो और जो इसमें से डाटा चलता है वो लाइट की फॉर्म में चलता है फाइबर के अंदर से। अभी कर देते हैं हम इसको बंद। हमारा काम हो गया है तो कंप्लीट। नट बंद कर देते हैं यहाँ पे।